हेलो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं जो बनाने जा रही हूँ वह है क्ले आर्ट। तो ये मैंने छोटा सा MDF बेस लिया है और जिस पे मैं ड्रॉ करूंगी बर्ड, जिसे आप वीडियो में देखिएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स जरूर करिएगा। तो चलिए इसे बनाते हैं।